हेलो एवरीवन, आज मैं बनाने जा रही हूँ गेहूं के आटे का हलवा, जो सर्दी में खाने में बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। जिसके लिए मैंने काजू लिए हैं, बादाम लिए हैं, मखाने लिए हैं, अखरोट की गिरी ली है और खरबूजे के बीज लिए हैं। मैंने कढ़ाई रखी है। एक कढ़ाई गर्म होने के बाद मैंने इसमें 2 कप आटा ऐड किया है। आटे को मैंने 2 चम्मच घी डाल के अच्छे से भून लिया है। जब तक भूना है, जब तक आटा ब्राउन नहीं हो गया है। देखिए आटा ब्राउन हो चुका है। फिर मैंने इसमें पानी ऐड किया है। पानी मैंने ऐड करा है। पानी के साथ मैंने इसको कंटिन्यू चलाया ताकि कोई गांठें ना पड़ जाए, क्योंकि पानी के साथ जब आटा मिक्स होता है तो जल्दी से गांठें बननी चालू हो जाती हैं। फिर मैंने इसमें चीनी ऐड करी है। चीनी को भी मैंने अच्छे से मिक्स करा है चलाते हुए। जब तक चीनी घुल नहीं गई है, मैंने इसको कंटिन्यू चलाया है। देखो इस स्टेज में मेरा हलवा गाढ़ा होना शुरू हो गया है। जितना गाढ़ा होता गया, फिर मैंने इसको कंटिन्यू चलाया। फिर मैंने जो ड्राई फ्रूट्स कट करे थे वो इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड कर दिए हैं। देखो फिर भी मैंने गाढ़ा कितना हो गया है। फिर मैंने जब गाढ़ा ज़्यादा हो गया था, चल नहीं पा रहा था, तो मैंने इसमें आधा कप गर्म पानी ऐड करा। आपको बीच में कभी भी पानी ऐड करना हो तो गर्म पानी ही ऐड करिए। फिर मैंने इसमें खरबूजे के बीज ऐड किए हैं। खरबूजे के बीज ऐड करने के बाद मैंने ये चलाया है। देखो बनके सॉफ्ट हलवा तैयार है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाय बाय।